I'll try and stick to the topic as much as possible and also make it as simple as possible, because there's a tendency of lawyers to get very, very technical. But ultimately, at least as far as constitutional law is concerned, I believe that it is important for non-lawyer stakeholders to be able to participate in those discussions. And therefore, constitutional lawyers have a duty not just to courts in terms of assisting courts when the law is made, but they also have a duty to liaise with non-legal public to be able to inform them as to the implications of a certain decision. And that, I think, is one of the roles that constitutional lawyers take upon themselves the moment they start practicing the subject. At the very least, I'm conscious of that particular role. So as much as possible, whenever I get an opportunity to speak on this, I do my best to do justice to this mandate. Wherever possible, I'll also keep this Bhasha Mishrit, so it'll be both Hindi and English. So in that order, and not English and Hindi. So as far as the title of the topic is concerned, I've basically called it the limits and limitations of transformative constitutionalism. So main is shirshak ke parton ko aapke audience ke samne rakhne ki koshish karta hu. I will try and unpack as many layers as possible. Mujhe ye nahi pata hai ki mere paas sare prashnon ke uttar hai ya nahi, but prashn to hai. So I will certainly try and present those questions, and I'll leave it to the audience to try and understand whether those questions are valid, and if those questions are valid, what should be the right approach to address them, whether we finally arrive at the right answers or not. So when I say limits and limitations of transformative constitutionalism, let me start with the subject first and then speak of its limits and limitations. So the subject becomes transformative constitutionalism. And the reason why this particular subject or this particular doctrine of transformative constitutionalism is so important today is that it is increasingly becoming the basis for a lot of judicial interventions. That is the relevance, the contemporary relevance of taking up this particular topic. Samvidhan, whether it is a static document or whether it is a document that moves and keeps pace with time, or is it a document that has both, let's say, immutable aspects, which is unchanging aspects, as well as certain aspects which move with time, whether it's a combination of both. These are certain issues that I think are very prasangik, which are very, very relevant. Because ek taraf, we have one judgment from the Supreme Court of 24th of April to 1973. जहां पे बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन का उल्लेख हुआ था, वेयर द कोर्ट इफेक्टिवली सेड सत्ता परिवर्तन जितना भी हो, संविधान के साथ छेड़छाड़ की लक्ष्मण रेखा ये है और इसको एक हद से ज्यादा आप इसको बदल नहीं सकते हैं यूजिंग द पावर ऑफ एन अमेंडमेंट. व्हाट इज द वर्ड फॉर एन अमेंडमेंट? संशोधन, इज इट? सो यस, यूजिंग द पावर ऑफ अमेंडमेंट अंडर आर्टिकल 368, आप एक ब्रूट मेजोरिटी के द्वारा इसका पूरा हुलिया नहीं बदल सकते हैं, क्योंकि संविधान के निर्माताओं ने कुछ सोचकर इसकी नींव डाली थी. और आप इस डॉक्यूमेंट के लचीलेपन का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसका नींव जो है आप उसको बदल नहीं सकते. दैट वाज मोर और लेस द पोजीशन दैट द सुप्रीम कोर्ट केम आउट विथ. सुप्रीम कोर्ट जब ये जजमेंट डिलीवर कर रहा था, दिस वॉज इन द फेस ऑफ ब्रूट मेजोरिटी अंडर श्रीमती इंदिरा गांधी. एंड इस डॉक्ट्रिन के प्रोनाउंस होने के दो साल के अंदर ही इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया गया था इन 1975. सो देयरफॉर जब भी सुप्रीम कोर्ट कोई जजमेंट पास करता है कॉन्स्टिट्यूशन के संबंध में, मेरे हिसाब से उस जजमेंट को सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन के नजरिए से देखना गलत होगा. ये भी देखना होगा कि आसपास के जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स थे ये क्या थे, बिकॉज इंस्टीट्यूशंस जो हैं उन पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स को जवाब दे रही हैं या उसके हिसाब से रिएक्ट कर रही होती. सो विच इज वाई इट बिकम्स इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड द कॉन्टेक्स्ट ऑफ अ सर्टन डिसीजन. व्हाट आर द सर्कमस्टांसेस इन विच इट इज बीन डिलीवर्ड नाउ? सो वन थिंग दैट द सुप्रीम कोर्ट इफेक्टिवली सेज, एंड आई एम नॉट गोइंग टू गेट इन टू ऑल द नुआंसेस, आई विल ट्राई एंड गिव द बिग पिक्चर पॉइंट्स.
दैट बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन का मतलब ये है दैट संविधान में ऐसे फीचर्स हैं जिनको बदला नहीं जा सकता है किसी भी हालत में. एंड व्हाट आर दोस फीचर्स, चाहे वो सेपरेशन ऑफ डॉक्ट्रिन ऑफ पावर्स हो, ये हो, सो अ होस्ट ऑफ फीचर्स इट आइडेंटिफाइज. सो एज पार्ट ऑफ अ डेमोक्रेसी, अगर ज्यूडिशरी ने ये तय कर लिया और एक डिसीजन ले लिया दैट इस संविधान के कुछ ऐसे पहलू हैं जिनको कभी बदला नहीं जा सकता है, क्या वो फ्यूचर जनरेशंस के हाथों को बांध रही है? दैट इज वन बेसिक क्वेश्चन वेर इन आपने फ्यूचर जनरेशंस के एबिलिटी को या उनके डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज को पूरी तरह से टाई कर दिया है. ये देखने का ये एक नजरिया हो सकता है. बट द सुप्रीम कोर्ट इज बेसिकली सेइंग दैट भारत गणराज्य किस किन चीजों के लिए और किन मूल्यों के लिए जाना जाएगा ये संविधान में है. एंड देयरफॉर नॉटविथस्टैंडिंग द पॉलिटिकल चेंजेस, दीज आर फीचर्स दैट कैनॉट बी इंटरफियर्ड विथ बाई एनी वन, सो दैट सर्टन एस्पेक्ट्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म एंड लेट्स कॉल इट रिपब्लिकन कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, कि भारत जो गणराज्य के तौर पे कैसे काम करेगा, उसका मानचित्र कैसे होगा एंड व्हाट विल बी द बाउंड्री कंडीशंस, अगर ये संविधान डिसाइड करता है, ये नहीं हो सकता है कि हर सत्ता परिवर्तन के साथ आप इसको बदलते जाएंगे पूरी तरह से. दैट्स वन. सो ऑन वन हैंड यू हैव द बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन व्हिच इफेक्टिवली सेज दीज आर एलिमेंट्स व्हिच कैनॉट बी चेंज्ड. अब इस नतीजे पे कैसे पहुंचा गया, वो सही था या गलत था, इज अ डिफरेंट इशू. Okay, that's a different issue altogether. But what was the consequence is what I'm trying to present. Gradually, उसके बाद ये decide होता है that समय के साथ या काल के साथ आपको संविधान को भी उस तरह से interpret करना पड़ेगा. And इसकी जरूरत क्यों पड़ी? What was the reason for it? जब legislature से कुछ उम्मीद होती है कि आप कुछ मुद्दों पे decision लेंगे और आप decision नहीं लेते हैं, then as a member of the public आपके पास तीन ही विकल्प हैं, and let's assume they are all non-violent options. आप legislature या government के पास जाइए और अगर वहां पे आपकी बात सुनी नहीं जाती है, आपके पास बचता है सिर्फ judiciary का रास्ता. So then you end up going to the judiciary saying we have tried presenting our point of view to them but वो कोई decision नहीं ले रहे हैं और आगे नहीं बढ़ रहे हैं, therefore we want you to do something. So at a time when it was felt that both the executive and the legislature were perhaps not doing their job, transformative constitutionalism ka ijaad hota hai, where you start moving in that particular direction. So the judiciary ke powers ko aur thoda elastic kiya jata hai, usko aur thoda expand kiya jata hai. Lekin here is where the interesting conflict arises. Separation ऑफ पावर्स का एक डॉक्ट्रिन है जो बेसिक स्ट्रक्चर का भाग है, जो ये कहता है दैट लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी अपने अपने दायरों के अंदर रहेंगे एंड उस लक्ष्मण रेखा को वो पार नहीं करेंगे. अगर दिस इज द कॉन्सिक्वेंस ऑफ द बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन और आपने उसके बाद ट्रांसफॉर्मेटिव कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का भी इजाद किया विच सेज अगर लेजिस्लेचर कुछ नहीं करेगी तो हम करेंगे, तो डॉक्ट्रिन ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर्स का क्या होगा, जो आपके हिसाब से एक मूल सिद्धांत है इस संविधान का? सो दिस इज परहैप्स अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन विच इज इफ द बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन इज ऑल्सो अ फाइंडिंग ऑफ द सुप्रीम कोर्ट विच प्रोटेक्ट्स सर्टन एस्पेक्ट्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड विच ऑल्सो बिलीव्स दैट सेपरेशन ऑफ पावर्स इज अ क्रिटिकल एलिमेंट ऑफ दैट. And after that, it also says that the Constitution is a transformative document. And uske basis pe, the judiciary starts enlarging the scope of its own powers at the expense of the powers of either the legislature or the executive. Is it not undermining the basic structure doctrine itself? This question becomes very, very relevant. The other thing is,
क्या ट्रांसफॉर्मेटिव कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, आई डोंट अंडरस्टैंड दी और आई डोंट हैव द एग्जैक्ट हिंदी अनुवाद और द उर्दू तर्जुमन फॉर ट्रांसफॉर्मेटिव कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, सो आई विल रिक्वेस्ट डॉक्टर सुनीत श्रीवास्तव टू कॉइन अ वर्ड फॉर दिस. बट द पॉइंट इज, इफ ट्रांसफॉर्मेटिव कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म इज अ डॉक्ट्रिन विच हैज नो लक्ष्मण रेखा, जिसके आउटर बाउंड्रीज का कोई नामो निशान नहीं है, डज इट नॉट गिव अ ब्लैंक चेक to the judiciary to enter the realm of law making and legislation, saying legislature kuch nahi kar raha hai, hame hi kuch karna padega, aur waise bhi samvidhan jo hai ye ek transformative document hai, therefore let us now do what the legislature is supposed to do. So unfortunately, since we have such a negative view of politics and politicians, hamara jhukav 9 out of 10 times judiciary ki or hota hai. सो लेट अस नाउ कंसिडर इसका उल्टा क्या हो सकता है. जुडिशरी के सामने करीब 4 या 4.5 करोड़ केसेस जो हैं पेंडिंग हैं और वो डिस्पोज ऑफ नहीं हो रहे हैं. सुप्रीम कोर्ट के सामने ही मस्ट बी अराउंड अबाउट मिलियन केसेस एट द वेरी लीस्ट यू आर लुकिंग एट, दैट इज द रेट ऑफ पेंडेंसी. वुड वी बी कंफर्टेबल विद द लेजिस्लेचर सेइंग आपसे तो ये संभला नहीं जा रहा है और आपसे ये मैटर्स जो है निपटे नहीं जा रहे हैं, तो हम इसको निपटा देते हैं और आपका काम हम करेंगे. अगर लेजिस्लेचर ये नहीं कर सकती है और एग्जीक्यूटिव ये नहीं कर सकता है, इज द कॉनवर्स पॉसिबल बाय द जुडिशरी? एक होता है कि जुडिशरी लेजिस्लेचर से ये कहे कि आप इस मुद्दे पे एक डिसीशन अराइव कीजिए, कम आउट विद अ कंक्लूजन ऑन अ सर्टन पॉइंट. बट उसके एक कदम आगे जाके अगर आप कहते हैं कि नतीजा भी क्या होगा, वो भी अगर आपने लेजिस्लेचर को बता देते हैं, विच इज टू से वन इज अ क्वेश्चन ऑफ पेस और गति, एंड द सेकंड इज अ क्वेश्चन ऑफ डायरेक्शन एंड कंक्लूजन. जुडिशरी एट बेस्ट गति को नियमित कर सकती है और कह सकती है आप थोड़ा आगे बढ़िए और जल्दी बढ़िए, लेकिन नतीजा क्या होगा विल नॉट बी एंड कैनॉट बी डिसाइडेड बाय द जुडिशरी. वाई? पॉलिसी मेकिंग, लॉ मेकिंग, सोशल एक्सपेरिमेंटेशन थ्रू लॉज, ऑल ऑफ दिस इज द एक्सक्लूसिव एंड सोल प्रेरोगेटिव ऑफ द पार्लियामेंट. वी डिड नॉट इलेक्ट जजेस, वी इलेक्टेड इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव इन द पार्लियामेंट. इफ इट इज अ रिपब्लिक एंड इफ इट इज अ डेमोक्रेसी, द प्राइमरी मैंडेट इज विथ द पार्लियामेंट. वाई इज दैट इंपॉर्टेंट? So I have given this unpopular example before. I think professional beggars have a tendency to divide roads between them. ये मेरा इलाका है, वो तुम्हारा इलाका है. Doctrine of separation of powers इसको नहीं कहते हैं. Doctrine of separation of powers का जो sanctity है इस बात से आता है कि जनमानस जो है law and policy making में भाग ले सकती है parliament के सामने, लेकिन जुडिशरी के सामने ये पॉसिबल नहीं है. द फोरम फॉर पार्टिसिपेशन बाय मेंबर्स ऑफ द पब्लिक टू प्रेजेंट देयर कंपीटिंग पॉइंट्स ऑफ व्यू इज द पार्लियामेंट, नॉट द जुडिशरी. जुडिशरी का काम एक लेजिस्लेशन के आने के बाद शुरू होता है, ये डिसाइड करने के लिए ये कॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं, उसके पहले नहीं शुरू होता है. सो पुट इट इन लीगल पार्लेंस, the judiciary's duty is ex post facto, after the fact has occurred, which is after the legislation is passed or enacted, not before that. But if the doctrine of transformative constitutionalism becomes the basis on which the judiciary now takes upon itself even legislative powers, then is the country being run by the parliament or the judiciary? That will be the basic question. And assume for a moment that the judiciary takes a final decision on a particular legislation, and ye Supreme Court ye decision le leti hai ki is adhiniyam ka shape ye hoga, this will be the flesh and blood character of a certain legislation. Uske upar hum kahan jayenge? How are we supposed to challenge it? What is the remedy available to a member of the public who believes that the judiciary has no business passing laws or should not have actually entered this particular realm? Aap uske upar kahan jayenge? Kya Rashtrapati ji ke paas jayenge aap?
लेजिस्लेचर अगर अपना काम नहीं करती है तो आप जुडिशरी के पास जाके कहेंगे, इनको डायरेक्शन दीजिए कि वो अपना काम करें, लेकिन उस काम का जो दिशा होगा या फिर उसका नतीजा क्या होगा ये कभी भी कोई डिक्टेट नहीं कर सकता है, बिकॉज द पार्लियामेंट इन दैट रिगार्ड इज आंसरेबल टू द पब्लिक। और अगर पब्लिक को लगता है कि मुझे इस नीति से मैं असहमत हूं एंड आई डोंट अग्री विद दिस, आपके पास चारा होता है कि आप अगले इलेक्शन में आप इनको एक सबक सिखाएंगे कि हम आपके नतीजों से और आपके पॉलिसी से हम सहमत नहीं है। डू यू हैव द ऑप्शन ऑफ वोटिंग आउट एनी मेंबर ऑफ द जुडिशरी? डू यू हैव एन ऑप्शन ऑफ सेइंग आई एम सॉरी आई डिसएग्री विद दिस? नो। सो द एंटायर गेम ऑफ डेमोक्रेसी इज दैट डिफरेंट मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी हैव द एबिलिटी टू ट्राई एंड पुट फोर्थ देयर पॉइंट ऑफ व्यू, एंड जिसकी मेजॉरिटी है उसकी पॉलिसी बनेगी। दैट इज द सिंपल रूल। ये मेजॉरिटेरियन पॉलिटिक्स नहीं है, ये डेमोक्रेसी का बेसिक सेटअप ही यही है। डेमोक्रेसी फंडामेंटली मेजॉरिटेरियन है बिकॉज इट इज द रूल ऑफ द मेजॉरिटी। तो अगर आपको अपनी बात मनवानी है तो आप जुडिशरी के पास जाके ये नहीं कह सकते हैं दैट लेजिस्लेचर मेरी बात नहीं सुन रही है। जुडिशरी कैन स्ट्राइक डाउन अ पर्टिकुलर लॉ ओनली इफ इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, नॉट बिकॉज द जुडिशरी डिसएग्रीज विद इट और सम मेंबर ऑफ द पब्लिक डिसएग्रीज विद इट। आप एक अधिनियम के कॉन्स्टिट्यूशनलिटी को संविधान पे तोलेंगे और किसी भी कसौटी पे आप तोलेंगे नहीं, नॉट योर इंडिविजुअल प्रेफरेंसेस। आपको अगर कोई कानून पसंद नहीं है वो ऑटोमेटिकली अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं हो सकता है। अनकॉन्स्टिट्यूशनलिटी को एस्टैब्लिश करने के थोड़े मापदंड होते हैं, कोई कुछ टेस्ट्स होते हैं। जब तक आप उसको डेमोन्स्ट्रेट नहीं करते हैं आप किसी भी कानून को अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं कह सकते। सो द प्रॉब्लम टुडे इज ट्रांसफॉर्मेटिव कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म मेरे मुताबिक एक हथियार बन चुका है जहां पे डॉक्ट्रिन ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर्स को पूरी तरह से डाइल्यूट किया जा रहा है। आई एम नॉट सेइंग दैट ट्रांसफॉर्मेटिव कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म इज फंडामेंटली बैड, मैं ये नहीं कहता। समय के साथ चलना एक चीज होता है लेकिन अपनी सीमा के अंदर रह के काम करना इज इक्वली इंपॉर्टेंट। सो व्हाट आर माय पोजीशंस? पॉइंट वन, I believe that the basic structure doctrine as well as the transformative constitutionalism as a doctrine can work together. Dono ek saath coexist kar sakte hain. Lekin transformative constitutionalism basic structure doctrine ke andar reh ke kaam karega. Uske daire ke andar reh ke kaam karega taki samvidhan ki jo lakshman rekhaen hain aap usko paar nahi karenge kisi bhi halat mein. अगर आपने ट्रांसफॉर्मेटिव कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को ज्यादा पावर दिया तो जितने भी बेसिक फाउंडेशंस हैं संविधान के वो पूरी तरह से उजड़ जाएंगे। दैट कैनॉट बी एक्सेप्टेड। सेकेंड, ट्रांसफॉर्मेटिव कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब ये कभी नहीं हो सकता है कि जुडिशरी लॉ बनाना शुरू करे या फिर एग्जिस्टिंग लॉ के विपरीत आप कुछ कहें जब तक आप उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल एस्टैब्लिश नहीं कर देते। सो ट्रांसफॉर्मेटिव कॉन्स्टिट्यूशन के अच्छे पहलुओं को मैं आपको समझा देता हूं। सो अज्यूम फॉर अ मोमेंट, ये विशाखा जजमेंट बहुत ही पॉपुलर जजमेंट था। आई थिंक देयर वाज दिस लेडी हु वाज सब्जेक्टेड टू ब्रूटल गैंग रेप इन राजस्थान, भवारी देवी, एंड इस पे एक मूवी भी बना था। आई थिंक नंदिता दास प्लेड द रोल ऑफ दिस लेडी। एंड सेक्शुअल हैरेसमेंट के लॉज नहीं थे तो ये मैटर राजस्थान से लेके सुप्रीम कोर्ट चला जाता है। जब कानूनी शून्य हो, विच इज टू से दैट देयर इज अ लीगल वैक्यूम ऑन अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट, तब शायद सुप्रीम कोर्ट अपने पावर्स का इस्तेमाल कर सकती है अंडर अनुच्छेद 141 टू बेसिकली से इस मैटर में न्याय होना, न्याय करना जरूरी है और क्योंकि इसमें कोई कानून नहीं है हम गाइडलाइंस इश्यू करेंगे। यह पावर भी जो है बहुत ही स्पेरिंगली इस्तेमाल होना चाहिए। द पावर टू क्रिएट लॉ इन द एब्सेंस ऑफ लॉ इज एन एक्स्ट्रॉर्डिनरी पावर, क्योंकि देन द सुप्रीम कोर्ट स्टेप्स इनटू द शूज ऑफ द लेजिस्लेचर फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस विदाउट पब्लिक पार्टिसिपेशन।
जब लॉ हो और एक कानून हो, तब अगर आपको इतना सोचना पड़ता है, सर जब कानून नहीं हो आपको इतना सोचना पड़ता है, व्हेन देयर इज लॉ टू द कॉन्ट्ररी आपको और भी सोचना चाहिए बिफोर यू क्रिएट लॉ. व्हेन देयर इज नथिंग एंड यू वांट टू क्रिएट समथिंग यू नीड टू बी कॉशियस, बट व्हेन देयर इज समथिंग एंड विच इज टू द ऑपोजिट यू नीड टू बी डबली कॉशियस, क्योंकि आप सिर्फ लेजिस्लेचर के अधिकारों के साथ छेड़छाड़ नहीं कर रहे हैं, आप जनमानस के अधिकारों और उनके एस्पिरेशंस के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं, क्योंकि उनको हक दिया गया है, क्योंकि अल्टीमेटली डेमोक्रेसी उसी को कहते हैं. तो सवाल ये उठ सकता है कि कल अगर मेजोरिटी कहे माइनॉरिटी का गर्दन उड़ा दो, लेट देम मेक सम स्टूपिड लॉ विच सेज ऑफ विद देयर हेड्स, ओके, टू ड्रॉ आई मीन टू चूज द वर्ड्स ऑफ दिस रेड क्वीन फ्रॉम एलिस इन वंडरलैंड, हूएवर शी डजंट लाइक शी सेज ऑफ विद देयर हेड्स. ओके, इफ अ लॉ इज पास्ड बाय द मेजोरिटी विच इज सो ब्लेटेंटली अनकॉन्स्टिट्यूशनल, देन यू कांट से दैट द लेजिस्लेचर कैनॉट इंटरफियर, सॉरी द जुडिशरी कैनॉट इंटरफियर. तब आपके पास जुडिशियल रिव्यू का पूरा पावर होता है, विच इज पार्ट ऑफ द बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन, टू स्ट्राइक डाउन अ लॉ विच इज ऑन द फेस ऑफ इट अनकॉन्स्टिट्यूशनल, विच इज असंविधानिक. देयरफॉर देयर आर थ्री एलिमेंट्स दैट बिकम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट नाउ. सो इनिशियली आई सेड बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन, देन आई सेड ट्रांसफॉर्मेटिव कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, नाउ आई हैव इंट्रोड्यूस द पावर ऑफ जुडिशियल रिव्यू. ओके, so when we bring all these three together, how do we maintain balance, santulan kaise banaye rakhte hain in teen doctrines ke chalte. So let me try and articulate that position. One, start with the premise that making of laws is primarily the domain of the legislature and the exclusive domain of the legislature, especially when it comes to matters of criminal law. Point number one. Point number two, लेजिस्लेचर अपना काम अगर नहीं करती है तो आप पहले लेजिस्लेचर को एक डायरेक्शन दे सकते हैं कि आप थोड़ा जल्दी आगे बढ़िए, लेकिन आप दिशा और नतीजे के बारे में आप कुछ नहीं कह सकते हैं, आप सिर्फ गति पे कमेंट कर सकते हैं. थ्री, अगर फिर भी कुछ नहीं होता है, देन यू कैन यूज योर पावर्स अंडर आर्टिकल 141 टू कम आउट विद गाइडलाइंस लाइक इन द विशाखा केस. फोर, बट इफ देयर इज अ लॉ which some people may not like, the Supreme Court cannot use unconstitutionality as a pretext, or no constitutional court can do that to strike down an existing law, because ek fundamental principle hota hai constitutional law ka, that laws shall be presumed constitutionally valid until proven otherwise. The basic rule is ki aap isko samvidhanik manenge jab tak somebody doesn't establish its unconstitutional nature. So the person challenging the constitutionality of a law bears the burden of demonstrating it. The power of judicial review can be exercised with respect to a legislation only to strike down a legislation, but not to create new legislation. The other thing that we also have to realize is that transformative constitutionalism ka jo doctrine hai, I say this with a lot of honesty and responsibility, is also being used to interfere with social practices by the judiciary. Which is to say, समाज के प्रथाओं के साथ आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं जुडिशरी होने के नाते, आप सिर्फ अधिनियमों की बात कर सकते हैं, आप समाज की बात नहीं कर सकते. योर जॉब इज टू इंटरप्रेट, योर जॉब इज टू एनफोर्स व्हाट, इंटरप्रेट लॉज एंड एनफोर्स लॉज. यू कांट पिक अप अ सोशल प्रैक्टिस फ्रॉम द सोसाइटी एंड से नाउ आई विल सिट एंड एग्जामिन द कॉन्स्टिट्यूशनलिटी ऑफ अ सोशल प्रैक्टिस. उस पे डिसीशन लेने की जिम्मेदारी जो है और अधिकार जो है वो लेजिस्लेचर की है एंड गवर्नमेंट की है, जुडिशरी की नहीं है. अनफॉर्चुनेटली आई बिलीव दैट दीज आर फर्स्ट प्रिंसिपल्स एंड बेसिक प्रिंसिपल्स विच आर ग्रेजुअली बीइंग डाइल्यूटेड, बिकॉज ऑल ऑफ अस वांट टू डू व्हाट वी थिंक इज राइट एज अपोज टू व्हाट द कॉन्स्टिट्यूशन सेज इज परमिसिबल.
So in my opinion, the doctrine of constitutional transformative constitutionalism is necessary only to ensure that the constitution doesn't become a dry piece of document without being alive to the times that we live in. But it cannot become a weapon or a pretext to pass laws and thereby dilute the position of other organs of the state, particularly the legislature. This is my broad position.